हाय गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। और गाइस आज हो रही है सुबह सुबह बहुत बारिश और शिवाय नहा रहा है बारिश में। आपको दिखाती हूँ शिवाय कैसे नहा रहा है। मस्ती कर रहा है, खूब बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। मजा आ रहा है शिवाय। ओए ओए, बोट बन गई चप्पल की बोट बन जाएगी आपकी। ओए गई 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 गई, पकड़ो पकड़ो। हाँ, गिर मत, फिसल मत जाना आप, फिसल मत जाना आप। शिवाय मेरा भी मन कर रहा है पर यार नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं आ रही मैं। अभी आप ना हो मजे से। शिवाय हमारी तो स्कूटी भी नहा ली। और गाइस मैंने देखे नाश्ते में बनाए हैं नमकीन जमे और मैंगो शेक। शिवाय ने खा लिया और खा के नहाने के लिए पहुंच गया। वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड था बारिश में नहाने के लिए, तो इतनी जल्दी फटाफट नाश्ता किया तो उससे पहले कर लिया। और वैसे बैठ जाता है, कितनी देर लगाता है नाश्ता करने के लिए, अब फटाफट जाके पहुंच गया। चलो अच्छा है, एंजॉय करना चाहिए। आज वैसे सैटरडे उसकी छुट्टी है तो एंजॉय कर पा रहा है अच्छे से बारिश में। आप भी बताइए आप कहाँ से हैं जो मेरा ब्लॉग देख रहे हैं और आपकी यहाँ भी बारिश हो रही है। नमकीन जमे आप भी बना के खाओ, अच्छे लगते हैं। मौसम बेईमान कहाँ चले हम तुम, चाक धुम धुम चाक धुम धुम। कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है, घूमर घूमर घूम घूम चाक धुम धुम चाक धुम धुम। आप खाली को आता है इसमें। कोई लड़का है जब वो गाता है सावन आता है, घुमर घुमर घूम घूम। अरे ये क्या करने में लगा है इधर मामा? झूला झूला गाइस मेरी तबीयत खराब है, लेकिन ये जिद करके मुझे बारिश में ले आया। कह रहा नहाना मम्मी नहाना है। मुझे नीचे गली में ले जाने में तैयार था, यहाँ पे नाव। फिर मैंने कहा चलो नहा रही हैं तो छत पे नहा लेते हैं। नहाना तो वैसे भी था नहीं क्या, तो मैंने कहा चलो छत पे नहाएंगे। पीछे है तूफान मौसम बेईमान।